जनशक्ती न्यूज जनतेसाठी जनतेसोबत माजी आमदार कॉम्रेड नरसई मास्तर यांच्या बारा वर्षांच्या तीव्र संघर्षानंतर सोलापूर शहरापासून दहा किलोमीटर अंतरावर कुंभारी येथे तीस हजार घरकुलांचं आशिया खंडातील सर्वात मोठं गृहप्रकल्प साकारत आहे तीस हजार घरकुलांपैकी पंधरा हजार घरकुले तयार असून या घरकुलांचा हस्तांतरण सोहळा नुकताच देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांच्या हस्ते संपन्न झाला कुंभारीच्या माळरानावर असंघटित कामगारांसाठी साकारत असलेल्या या महागुरुप्रकल्पाची चर्चा दक्षभरात पसरली स्वतः पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी हा प्रकल्प पाहून आपल्या डोळ्यात आनंदाश्रू आल्याचं सांगितलं अडमास्तरांच्या प्रयत्नातून उदयास आलखा या तीस हजार घरकुलांच्या प्रकल्पामध वीस हजारांपेक्षा जास्त घरकुले ही अल्पसंख्याक समाजासाठी आहेत अल्पसंख्याक समाजाच्या कल्याणासाठी केलेल्या अतुलनीय कामगिरीचा सन्मान व्हावा याची उतराई व्हावी म्हणून पुढच्या आठवड्यात अल्पसंख्याक समाजातर्फे मास्तरांचा भव्य नागरी सत्कार होणार अडम मास्तर यांचे खंदे समर्थक आणि जिओ और जीने दोचे मुख्य संपादक इरफान सय्यद सर यांच्या प्रयत्नातून नागरी सत्काराची संकल्पना पुढे आली मुफ्ती सय्यद अमजद अली काझी यांनी यासाठी संमती दर्शवली आहे मात्र त्याआधी मास्तरांनी मिळवलेले देदीप्यमान यश रेनगरची महिमा फक्त आपण ऐकतोच त्यापेक्षा दौऱ देशपातळीवर ज्या गृहप्रकल्पाची चर्चा होत आहे त्या रेनगरची प्रत्यक्षात पाहणी करण्याची इच्छा शहर काजी मुफ्ती सय्यद अमजद अली यांनी व्यक्त केली त्यांच्या या मागणीला मान देत काल गुरुवार दिनांक बावीस फेब्रुवारी दोन हजार चोवीस रोजी रेनगरचा पाहणी दौरा आयोजित करण्यात आला या पाहणी दौऱ्यात सय्यद अमजद अली काझी यांच्यासह हाजी अय्यूब कुरेशी हसीम नदाफ विकार शेख वाहिद विजापुरे मौलाना महमूद आसिफ सर फारुख शेख इम्रान मंगलगिरी नझीर मुंशी ताजुद्दीन गदवाल मुजाहिद दुरुक्कर मोहम्मद भाई अँडवोकट बडे खान अॅडवोक असिम मांगी समद माडी मोहम्मद इंडीकर नासर आळंदकर रफी खान काशिम अत्तार प्राध्यापक सी जी अत्तार जाकीर अत्तार महबूब शरीफ इंडीवाले आदींचा समावेश होता पाहणी करण्यासाठी आलेल्या मुस्लिम समाजातील प्रतिष्ठित व्यक्तींचे स्वतः अडममास्तर यांनी स्वागत केले प्रारंभी मुख्य प्रवर्तक आडममास्तर यांनी गृहप्रकल्पाची संपूर्ण माहिती सांगून बारा वर्षांची संघर्ष कथा सर्वांसमोर मांडली मास्तरांचा संघर्ष ऐकून उपस्थित सर्वजण आवाक झाले तीस हजार गरीब महिलांच्या डोक्यावर असलेले प्रत्येकी दोन लाखांचे कर्ज सबसिडीच्या माध्यमातून सरकारच्या तिजोरीतून खेचून आणणे हेच माझे यापुढे एकमेव लक्ष असून त्यासाठी विधानसभेत आवाज उठवण्याशिवाय पर्याय नसल्याचं त्यांनी स्पष्ट केलं तर मुस्लिम समाजाला आपण हक्काचं घर दिलं त्यासाठी आपल्याला बारा वर्ष संघर्ष करावा लागला त्याची उतराई म्हणून यापुढे आम्ही आपण सर्वतोपरी सहकार्य करू असे आश्वासन सय्यद अमजाद अली काझी यांनी आडमास्तरांना दिले अपने मुखलिस लोगों पर गौर करने की ज़रूरत है देखिए कहना अलग बात है करके दिखाना अलग बात तो है कि जो रहनुमा अपनी ज़िंदगी ग़रीबों के लिए अल्पसंख्यकों के लिए मुसलमानों के लिए वक्त कर चुका है और अभी जो कुछ चीज़ें लोन की शक्ल में सब्सिडी की शक्ल में तो आती है वो उन तमाम चीज़ों को हल करने के लिए अभी उनकी ज़ुबान से ये बात नहीं की कि या तो उन गरीबों का उन खुवा का वो, का, वो तो लोन की शक्ल में अभी दो लाख बताया है या तो वो माफ होगा या तो मेरी लाश यहाँ से जाएगी ये बहुत बड़ी बात है और हमें भी इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है और तन मन धन से हम जो भी मास्टर के साथ खड़े रह सकते हैं आज हमें गौर फिक्र करने की ज़रूरत है अल्लाह से यही दुआ करता हूँ यावेळी उपस्थित असलेले उर्दू कवी प्राचार्य आसिफ इक्बाल यांनी मास्तरांसह नलिनीताई कलबुर्गी युसुफ शेख मेजर आणि संपूर्ण टीमचे तोंड भरून कौतुक केले ते म्हणाले अडबमास्तरांनी मुस्लिम समाजावर खूप मोठे उपकार केले असून त्यांचा संपूर्ण समाज ऋणी आहे एवढेच नव्हे तर रेनगरला मिळालेल्या यशाचा आनंदोत्सव साजरा करण्यासाठी संपूर्ण टीमला आपण स्वखर्चाने दुबईला पाठवू असे अभिवाचनही आसिफ इक्बाल सर यांनी देऊन टाकले तो मैं बहुत छोटा सा अपना सा एक मतलब कार्यकर्ता कहे या टीचर कहे जो भी कहे आप मैं मेरी तरफ से मतलब ये इसकी कोई शोहरत नहीं कुछ नहीं क्या नहीं मतलब आडम मास्टर साहब की फैमिली को और हमारे कलगू की ताई है और हमारे मेजर साहब है मैं इनकी जो तो टीम है पांच दस लोगों की जो भी टीम बनेगी इसका सेलिब्रेशन आप दुबई में जाकर करें उसका खर्च मैं करूंगा सर हमारे माँ बहनों का जो कर्जा है वो अगर हमारा मिट जाएगा तो दुबई जाने से भी बहुत बड़ा हमारे पर ऐसा होगा को आप चुन के देंगे तो बड़ी खुशी होगी और हमारे माँ बहनों की सब जो कर्जा है वो उतर जाएगा प्रारंभी रेनगर सेक्रेटरी युसुफ शेख मेजर यांनी प्रास्ताविक केले दरम्यान शहर काजी सय्यद मुफ्ती अमजाद अली काझी यांच्यासह समाजातील सर्व प्रतिष्ठित नागरिकांनी रेनगर आणि पाणी पुरवठा विभागाची प्रत्यक्षात पाहणी या प्रसंगी रस्गरच्या चेअरमन नलिनीताई कलबुर्गी मोहम्मद हनीफ सातखेड इलिया सिद्दीकी आसिफ पठान अखिल शेख दाऊद शेख नरेश दुगाणे जावेद सगरी खाजा करजगी आदी मान्यवर उपस्थित होते रेनगर की पहान मुफ्ती सैय्यद अमजद अली काजी और इतर राजकीय पक्षांत नेत्या उत्स्फूर्तपण सकारात्मक प्रतिक्रिया दी सर्व प्रतिष्ठित नागरिक बहुत बड़े पैमाने पर यह काम हुआ है ऐतिहासिक काम हुआ है इसकी जितनी सराहना की जाए उतनी कम है बगैर किसी मंत्री पद के बगैर किसी सियासी ताकत के इंफिरादी सतह पर अपने पूरे ग्रुप को लेकर इतना बड़ा काम अंजाम देना ये मैं समझता हूँ ये ग़रीबों की दुआएं हैं कि जिसने आडम मास्टर साहब को ये काम करने में कामयाबी अता की है और हम सब लोगों ने जब पूरे रे नगर का मुआयना किया और बड़े अच्छे और ख़ूबसूरत घर बनाए गए हैं और पानी के भी जो प्लांट लगे हैं उनका भी हम लोगों ने जायज़ा लिया तो ये देखकर बड़ी खुशी हुई है कि इतने तादाद में मैं समझता हूँ लोगों को घर देना छत देना और उन्हें इतनी सारी सहूलतें देना ये बहुत बड़ी बात है तो दिल से हमारी दुआ है उनके लिए कि अल्लाह ताला उन्हें सेहत और आफ़ियत दे आमीन। और ऐसे ही गरीबों के लिए काम करते रहने की तोफ़ी उन्हें अता फ़रमाए साथ ही साथ उन्होंने जो बात कही कि अभी एक मसला ये है कि दो लाख के करीब करीब जो लोन इन घर के जो जो मालिकान रहेंगे उनके ऊपर रहेगा तो हुकूमत से वो मुतालबा कर रहे हैं कि हुकूमत तो दो लाख रुपये की सब्सिडी दे हम पूरी कोशिश करेंगे हमारी दुआएं भी आडम असव साहब के साथ हैं और हम पूरी कोशिश भी करेंगे जिस किसी तरीक़े से हम तान कर सकें उनकी मदद कर सकें कि ये दो लाख लोन सब्सिडी की शक्ल में सभी ये जो गरीब बहनें जिन्हें घर मिले हैं उन्हें माफ़ हो जाए ताकि सही माना में उनके लिए ये बहुत बेहतरीन अंदाज से काम हो जाएगा इन तो हम सब यही उम्मीद से यहाँ आए थे और हमें देख कर बड़ी खुशी हुई कि हमारे उम्मीद से बेहतर काम हुआ है तो बहर हाल अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला इस कार्य खैर को कबूल फ़रमाए और जो ग़रीबों के लिए उन्होंने काम किए हैं उनका बेहतरीन से बेहतरीन बदला अल्लाह नगर को देखने आए थे यहाँ का जायज़ा लेने के लिए तमामी शहर के जो है जान जा, जा, जिम्मेदार हजरात यहाँ पर आए थे और उन्हें हम देख कर उनको ऐसा महसूस हुआ कि भाई दो पाँच लाख रुपए में दो अच्छे फ्लाट की शक्ल में उनको मकान मिल रहा है अल्लाह के फजल से ऐसा है और दो पाँच लाख रुपए कोई अहमियत की जैसा नहीं आज के दौर में ये मकान मिलना बहुत बड़ी अहमियत की बात है और मास्टर साहब ने जो काम किया ये है ये काबिल तारीफ़ है एशिया खंड में इस तरह की जो है कोई सोसाइटी नहीं बनी होगी जो मास्टर साहब ने बना कर बताया इसलिए कौम का भी काम है कि उनके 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 काम का उनको सिला अता करने की तदबीर बनाएं और उनको उनका सिला अता फ़रमाएँ अल्लाह है कि अल्लाह ताला उनकी जायज़ मकासद में तो यहाँ पे हमारे पूरे मुस्लिम समाज के हमारे शहर के मुस्लिम समाज के यहाँ पे आके देखे हैं आड़म मास्टर से बात किए हैं बोले तो साढ़े बाई साढ़े बाईस हज़ार घर मुस्लिम समाज के गरीब को दे रहे हैं बोल के हमारे काजी साहब ने और हमारे इरफान सर ने जो आज यहाँ पे लेके आके आडा मास्तर साहब से पूछे तो कितने में तुम घर दे रहे हैं क्या दे रहे हैं इसकी क्या है पूरी खुलासा आडा अस्तर ने फाइल देखा के हमको दिखाए हैं कि वो जैसे तो आडा अस्तर साहब ने बताए कि हमको ये गरीब के दो लाख रुपए माफ़ करने के लिए हम कुछ भी हमारे काजी साहब ने बोले हमारे तरफ से कुछ भी एरेंगा तो हम आपके साथ में खड़े रहेंगे जो तो मुस्लिम समाज ने सब जबान दिया है तो हम आड़म अस्तर की दिल के गहराई से ये खुशी हुई है देख करके एशिया का सबसे बड़ी ये सोसाइटी गरीब मुसलमानों के लिए बनाई गई है इंतहाई दिलकश और अच्छा एक चीज़ हमें देखने को मिली और इसका पूरा चेहरा हमारे साबिक एमएल मास्टर को जाता है एक मसला जो बार बार यहाँ कहा जा रहा है वो दो लाख का तो मैं ये कहूँगा क्योंकि खुद मेरा बैंक से ताल्लुक़ है इसलिए इसकी कोशिश बैंक के लेवल पे होने वाली नहीं है इसके लिए हमको सियासी तौर पे ही लड़ना पड़ेगा और इसको लड़ने के लिए हम सब आपके साथ हैं जिस वक्त कहेंगे जिस जिस तरह आपने कहा कि बम्बई को मोर्चा ले जाना है तो हम सब आपके साथ मोर्चे में आएंगे यानी मुसलमानों के इतने बड़े अहम मसले के लिए हम सब तर पाहिल्यानंतर खरंच एक आश्चर्याचा असा धक्का बसला हे पूर्ण एशिया खंडामधलं सगळ्यात मोठं असं प्रोजेक्ट आहे आणि ते अल्पसंख्याक बहुल असं हे मोठं प्रोजेक्ट आहे सर्व समाजातल्या नेतृत्वाने आत्मपरीक्षण करावं असं हे प्रोजेक्ट आहे असं मला वाटतं खऱ्या अर्थानं ह्या प्रोजेक्टसाठी गेल्या पंधरा वीस वर्षामध्ये जे अडममास्तरने श्रेय काम केलेलं आहे ते कामामध्ये असंख्य राजकीय सामाजिक वेगवेगळे अडथळे त्यांच्यासोबत आले अशा सगळ्या अडथळ्याची शरद पार ते मोठं प्रोजेक्ट त्यांनी खऱ्या अर्थानं गरिबाचा नेता म्हणून ज्याला म्हटलं जातं अडब मास्तरला ते त्यांनी सिद्ध करून दाखवलं आपल्या कृतीतून माझं याको देख के इतनी दिली कैफियत जो आहे बदल गे की हमको हे लगा की वाक्यात खिदमत खल अगर है, तो वो ये चीज आहे ते सारी जो है ना ज़िम्मेदारियाँ निभाकर सारे लोगों का जो है ना मुखालफत बर्दाश्त करके जेलों में जा कर के और सबकी कड़वी कसीली सुन कर के फिर जो है ना इतना बड़ा प्रोजेक्ट वो खड़े करते हैं तो ये बहुत बड़ी जो है ना अपने आप में एक कामयाबी है और मैं ये समझता हूँ कि ऐसे लोगों को वाक़ता लोगों की जो है ना रहनमाय रहबरी के लिए हम लोग जो है उनके साथ में खड़े रहें ये मेरी दिल की तमन्ना है अल्लाह तो तब तडम मास्टर साहब को जो है दुनिया और आखिरत में जो है ना सही रहनुमाई रह रहिण करें और उनके ऊपर अपना हकीकी इनाम ना दिल फरमाएँ जिसको हम सब अपने दिल में समझते हैं है। आज जो है आज हम यहाँ तमाम जोलापुर शहर के जो है तमाम अलग अलग पेशे के अलग, अलग अलग जो है सामाजिक इदारों के मैदान यहाँ जो है कुमारी में जो है आडम मास्टर ने जो रे नगर जो है ये तमीर करने का जो प्रोजेक्ट लिया है उसके लिए हम सब यहाँ पे वो एक नज़र देखने के तल्ल से आए थे उसमें जो है हमारे शहर काजी अमजद अली काजी साहब के जो है त्यादत में और इरफान सर के जो है जहर निगरानी हम यहाँ आए थे तो हमको देखने के बाद ये एक बहुत ताजुब हुआ कि इतना बेहतरीन काम माइनॉरिटीज के लिए मुस्लिम माइनॉरिटीज के लिए आड़ा मास्तर के हाथ से जो हो रहा है कि तो देखें तो एक छोटे तरीके का शहर इन्होंने बसाया है तो बहुत अच्छा ये जो है एक ख़दमत खल अगर देखें तो गरीब औरतों के लिए जो है खिदमत खल काम इन्होंने यहाँ पे किया है ये बहुत काबिल सताइश बात है तो हमारी दुआ है कि अल्लाह जो है इनसे इन ऐसे ही जो है लोगों के खैर के काम इनसे ले